यार अगर प्लेन में सफर करते टाइम तुम एयर होस्टेस के मुंह से 7500 ये नंबर सुन लो तो समझ लेना प्लेन के साथ तुम्हारे भी ऊपर का टिकट कटना तो कंफर्म है। बताता हूँ क्यों। तो अगर तुम कभी प्लेन में बैठे हो तो तुमने ये तो सुना ही होगा कि एयर होस्टेस पायलट से कभी कभी कोड वर्ड्स में कुछ बातें करती रहती हैं और आज यही कोड वर्ड्स मैं तुम्हें फ्री में बताऊंगा। तो सबसे पहले अगर प्लेन का रेडियो फेल हो जाता है तो इस बात को पैसेंजर से छुपाने के लिए 7600 कोड का यूज होता है। और इसी तरह अगर प्लेन में कोई इमरजेंसी आ जाए या किसी को हेल्थ इशू हो तो इस सिचुएशन में 7700 कोड का यूज होता है। और अब लास्ट में सबसे खतरनाक कोड 7500। अगर तुमने गलती से भी ये कोड सुन लिया तो समझ लेना तुम्हारे लग चुके हैं, क्योंकि इस कोड का यूज तभी होता है जब प्लेन हाईजैक हो चुका हो। अगर तुम इस कोड को सुन लो तो तुम्हें एक काम करना है, अपने हाथ जोड़ो और कहो ऊपर वाले आज बचा ले, आज के बाद प्लेन में नहीं बैठूंगा।